If I say that RBI grade B phase 1 is the biggest hurdle in the entire selection procedure of RBI grade B exam, then it would not be an exaggeration. Because I hope many of you would be agreeing with me कि RBI grade B phase 1 में जो भी subjects आते हैं वहाँ पे sectional cutoff निकालना कितना मुश्किल हो जाता है. So guys, to clear the phase 1, there are two things, right strategy and perfect implementation. तो strategy की अगर मैं बात करूँ तो right strategy में बहुत सारी चीजें आती हैं. And some of the introductory things which come under strategy part is understanding the syllabus, going through the past year papers, knowing about the trend analysis, studying the cutoff analysis, etc., etc. Welcome guys to our channel anujindal.in. My name is Chetan and today I am going to discuss that one of that introductory strategy, that is I will discuss the trend analysis of RBI grade B phase 1 over the years. Before we start with the session, I would like to tell you that already the live course is running for RBI grade B 2024. The live classes are running, so you can get all the details about the live classes, the fees, what all you will get under this course. You can go to the website and you can always call to our counselor on the number which is 9999466225 to get all the details. Now, if you have still not subscribed to our channel, then you can subscribe to the channel so that you come to know about all such useful videos in advance. And before I start, a brief about myself. I have done my bachelor's and master's in commerce from Delhi University. I have done various competitive examinations. I have a work experience of 1.5 years with CAG. And in this organization, I am teaching quant and reasoning in the live course for RBI SEBI and NABARD. Now, the first primary question which should come into your mind is, sir, why trend analysis? What is the importance? What is the utility of trend analysis? So guys, trend analysis se aapko do cheeze pata chalti hain which are very very crucial for any exam. Number one is the pattern of the exam, ki kis tarike ke questions aa rahe hain, what is the syllabus, kahan kahan se questions puche ja rahe hain. Because you know, in RBI grade B syllabus is not defined for phase 1. Phase 1 ka syllabus defined nahi hai. So we only get to know about the syllabus through the past years. इसलिए past years बहुत ज़्यादा important हो जाते हैं for RBI grade B और आपको past years हमारी website पे भी मिल जाएंगे, ठीक है? And the second thing which is very very important which you get out of trend analysis is the difficulty level of the exam. Because syllabus तो more or less काफी सारे exams का same होता है, लेकिन difficulty level बहुत vary करता है. और अगर RBI grade B की बात करें तो difficulty level is very very high as compared to the other peer examination. So that is the relevance of trend analysis in brief. Now in today's video, today's session, I'll discuss all the four sections. So you know, in RBI grade B you have four sections: quant, reasoning, English and general awareness. So I'll be discussing all four of them in the same order. So first of all, I will talk about the quantitative aptitude section or the quant section. And believe me or not, this is the most difficult section for any aspirant in RBI grade B, because baki sub sections ki sectional cutoff nikal jati hai, lekin quant ki sectional cutoff nahi nikal pati hai. And recently I have made a video, what should be the right strategy to cover quant. So agar aapne wo video abhi tak nahi dekhi hai, then go to the channel and watch that video please soon. Now I have taken the data of the last 3 years, that is the recently concluded 2023 exam, jiska bhi recently hi result aa gaya hai. Okay, so congratulations to all those who cleared the exam. And 2022-2021. So in 3 saalon ka data maine liya hai. And there is a reason behind why I have taken only these 3 years. Because prior to 2021 se pehle jo exams hoye the. So 2020 mein there was no exam due to COVID. Usse pehle 2019-18 mein jo bhi exams hoye the, they were comparatively easier. Aur wo aapko cutoff dekh kar bhi idea lag jata hai. तो पहले एग्जाम थोड़े से इजी थे, बट 2020 में जब कमिटी सेटअप हुई, फिर तब से एग्जाम लेवल में डिफिकल्टी लेवल इंक्रीज कर दिया गया है एग्जाम का, तो तब से कट ऑफ भी काफी ड्रॉप हो गई है सिग्निफिकेंटली. ओके, तो 60s की रेंज में रहती है अब कट ऑफ आउट ऑफ 200, आपको पता होगा 50-60 की रेंज में, मतलब. तो इसीलिए ये 3 साल का डेटा कंपेरेबल भी है इस सेंस में, इसलिए 3 साल का लिया है डेटा. और बहुत पुराना डेटा हमारे लिए ज्यादा रिलेवेंट होता भी नहीं है, बिकॉज आपको पता है आरबीआई एवरी ईयर क्या हो रहा है, थोड़ा सा अगर आपने नोटिस कराओ कि पैटर्न थोड़ा बहुत चेंज होता रहता है एग्जाम का, ठीक है? तो बहुत रिजिड पैटर्न नहीं है आरबीआई का, इसलिए इसको प्रिडिक्ट करना भी थोड़ा मुश्किल होता है. बट स्टिल वी गेट अ गुड आइडिया फ्रॉम द ट्रेंड एनालिसिस. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सारे टॉपिक्स लिखे हैं, इंटायर सिलेबस ऑफ क्वांट. सो इन टोटल यू हैव दीज
16 topics, 8 on the on your right side, basically, or 8 on the left side. So 16 topics हैं जो क्वांट के सिलेबस में आते हैं, एंड दिस इज बेस्ड ऑन पास्ट ईयर एनालिसिस ऑल्सो, बिकॉज काफी साल से हम लोग एनालाइज कर रहे हैं पास्ट ईयर्स को, हर साल पेपर भी देते हैं और काफी कुछ एनालाइज करते हैं. सबसे पहले आपका टॉपिक आता है नंबर सिस्टम. तो नंबर सिस्टम सिंप्लीफिकेशन, दीज टू टॉपिक्स आर इंट्रोडक्टरी टॉपिक्स. यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन बहुत ज्यादा नहीं पूछे जाते हैं, हालांकि 23 में आप देख सकते हैं 2 questions were being asked, but these two are very very introductory chapters, और ये आपका basic foundation strong बनाते हैं. तो question भी यहाँ से पूछे जा सकते हैं, ठीक है. तो so इसी साल पूछे गए हैं, but it does not mean कि 24 में they can definitely ask question from number system or simplification and approximation. Then you have number series, quadratic equations. So basically जो top 4 chapters होते हैं, they come under the category of speed maths. Okay. Now number series, almost every year you will find question from number series, so very very important. So some of the very very important topics I'm going to mark also simultaneously. Like number series is very very important because every year you expect questions from this topic. Okay, and the questions are not very straightforward. काफी complex questions होते हैं, multiple statements होती हैं, तो time consuming होते हैं. Similarly, quadratic equation is very very commonly asked, और ये भी बहुत straightforward नहीं होता. काफी घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछा जाता है. अगर आपने पहले आरबी का एग्जाम दिया है तो आपको पता भी होगा. सो क्वांट में 30 क्वेश्चंस होते हैं और आपको 25 मिनट मिलते हैं, आपको पता ही है. देन परसेंटेज से एक ही क्वेश्चन पूछा गया था, तो परसेंटेज एंड रेशियो प्रोपोर्शन थोड़े ये आपस में कनेक्टेड होते हैं, सिमिलर होते हैं. तो परसेंटेज, रेशियो प्रोपोर्शन, एवरेज, ये आपका बेसिक एरिथमेटिक में आता है. और उसके बाद आपके एडवांस एरिथमेटिक के टॉपिक्स हैं जहां से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं. उसमें बहुत सारे टॉपिक्स आपके आ जाएंगे, लाइक प्रॉब्लम ऑन एजेस. तो ये नंबर्स हैं बेसिकली. दिस नंबर मींस द नंबर ऑफ क्वेश्चंस बीइंग आस्क्ड फ्रॉम ईच टॉपिक इन द रिस्पेक्टिव ईयर्स, ठीक है. तो एरिथमेटिक में आपका एजेस, पार्टनरशिप, मिक्सचर एलिगेशन, रेशियो प्रोपोर्शन, एवरेज, परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस, डिस्काउंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. देन सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट, देन टाइम एंड वर्क. अब टाइम एंड वर्क में आपका पाइप्स एंड सिस्टम्स इंक्लूडेड है, ओके. देन टाइम स्पीड डिस्टेंस, तो टाइम स्पीड डिस्टेंस में आपका बोट्स एंड स्ट्रीम्स भी इंक्लूडेड है. Then you have data interpretation and mensuration. So basically all these topics, partnership से लेके time speed distance तक, और इस side में बात करूँ तो percentage से लेके problems. तो ये तो 10-11 topics हैं, ये arithmetic में आते हैं, और arithmetic का एक अच्छा proportion है. देखो quick, एक आप segments बना सकते हो quant की syllabus की बात करूँ. एक आपका segment हो गया quick maths, जहाँ से आप देख सकते हो 7-8 question quick maths से पूछे जाते हैं, 11-12 question आपके arithmetic से पूछे जाते हैं, और लास्ट में बचा डीआई, जहां से आप मान के चलो 10 क्वेश्चंस आपके, मतलब 2 डीआईस जनरली. ये ट्रेंड है, इट इज नॉट नेसेसरी कि ये सेम रहे, ऊपर नीचे हो सकता है. तो 10 क्वेश्चन डीआई से रहते हैं, मेंजुरेशन से भी कभी कभी क्वेश्चन पूछ लेते हैं. तो ये मोटा मोटा आपका ट्रेंड हो गया. तो इसी तरीके से आपको तैयारी करनी है. तो आप इस डोंट टेक दिस रॉन्ग मैसेज कि एरिथमेटिक में कुछ टॉपिक ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कुछ कम इंपॉर्टेंट है. मोर और लेस एरिथमेटिक में सारे टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है जो भी मैंने यहाँ पे मेंशन किए हैं. तो एक मिस्टेक आप बिल्कुल मत करना कि सिलेबस को कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करना है, बिकॉज काफी कैंडिडेट्स ये मिस्टेक करते हैं. देन आफ्टर दैट द नेक्स्ट सेक्शन अबाउट विच आई वॉन्ट टू टॉक इज द रीजनिंग सेक्शन. सिमिलर है रीजनिंग में भी, मैंने 3 साल का डेटा लिया है, 21, 22, 23, एंड दिस इज द इंटायर सिलेबस. दीज 18-19 टॉपिक्स जो है, ये सारे रीजनिंग का आपका पार्ट है, ठीक है. तो स्टार्ट विद अल्फाबेट टेस्ट, कोडिंग डिकोडिंग, इनपुट आउटपुट इनइक्वालिटीज, ये सब, दिस ऑल आर पार्ट ऑफ वर्बल एंड लॉजिकल रीजनिंग, बिकॉज नॉन वर्बल रीजनिंग इज नॉट बीइंग आस्क्ड इन आरबीआई, ठीक है. तो अल्फाबेट टेस्ट में जनरली 2-3 क्वेश्चंस पूछ लेते हैं. तो रीजनिंग की बात करूं, देयर आर 60 क्वेश्चंस एंड यू गेट 45 मिनट्स, ओके. और अच्छा लेवल है काफी रीजनिंग का भी एग्जाम में. देन कोडिंग डिकोडिंग में जनरली कॉमनली पूछा जाता है, 3-4 क्वेश्चन यहां से भी आते हैं. तो ये सारे टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है, इसमें से आप कुछ भी छोड़ के नहीं जा सकते. देन इनपुट आउटपुट, अगेन इनपुट आउटपुट का क्वेश्चन आएगा तो 5 क्वेश्चंस लेकर आएगा जनरली, राइट. देन इनइक्वालिटीज, अगेन 3-4 क्वेश्चंस, 2-3 क्वेश्चंस फ्रॉम दिस टॉपिक. ब्लड रिलेशंस, डायरेक्शंस. अब आप एक चीज यहां पे ध्यान देना, ब्लड रिलेशन डायरेक्शन में आप देखोगे क्वेश्चन आपको दिख नहीं रहा है. यू विल से सर ये तो इंपॉर्टेंट नहीं लग रहे, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है. क्यों? बिकॉज दीज टू क्वेश्चन, मतलब इनके कॉन्सेप्ट जो होते हैं वो पजल्स में यूज होते हैं. पजल्स के क्वेश्चन में आपको ब्लड रिलेशन का भी कॉन्सेप्ट घुसा देते हैं, ठीक है. सीटिंग अरेंजमेंट में भी ब्लड रिलेशन कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन बनाते हैं, मतलब 2-3 टॉपिक्स को मिला के क्वेश्चन बना देते हैं. सिमिलरली ऑर्डर एंड रैंकिंग जो है वो भी थोड़ा मतलब उससे भी इसका यूज भी आपके पजल्स में, सीटिंग अरेंजमेंट में यूज होता है इन क्वेश्चन का, ठीक है. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है. और अगर आप देखोगे सीटिंग अरेंजमेंट एंड पजल्स, तो बोथ कंबाइंड कैरी अराउंड 50% वेटेज. अगर इन दोनों को कंबाइन कर दूं तो 50% वेटेज तो एग्जाम का इन्हीं के पास है, ठीक है. अब सीटिंग अरेंजमेंट में आपका
चाहे सर्कुलर अरेंजमेंट हो, लीनियर हो, कुछ भी हो सकता है। पजल्स की भी बहुत सारी वैरायटीज होती हैं, ठीक है। देन इसके बाद में बात करूं सिलॉजिज्म, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, 4 से 5 क्वेश्चन हर साल सिलॉजिज्म, रिवर्स सिलॉजिज्म यहां से पूछते हैं। डेटा सफिशियंसी, अगेन अब क्वेश्चन फ्रॉम ब्लड रिलेशन, डायरेक्शन, सीटिंग अरेंजमेंट कैन बी आस्क इन द फॉर्म ऑफ डेटा सफिशियंसी। तो डेटा सफिशियंसी एक टाइप ऑफ क्वेश्चन होता है। क्वांट में भी डेटा सफिशियंसी के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मतलब अरिथमेटिक के आपके जो भी टॉपिक्स हैं उनको डेटा सफिशियंसी के फॉर्म में पूछ लेते हैं, राइट। देन स्टेटमेंट अजम्पशन, ये जो आपके टॉपिक्स हैं स्टेटमेंट्स वाले, ये जो 6 टॉपिक्स हैं, ये दे कम अंडर लॉजिकल रीजनिंग या फिर आप इनको क्रिटिकल रीजनिंग भी बोल सकते हो। एंड दे ऑल्सो कैरी अ गुड वेटेज बिकॉज 9 से 10 क्वेश्चन, या आप ऐसे बोल सकते हो 8 से 10 क्वेश्चन आपके क्रिटिकल रीजनिंग में से पूछे जाते हैं। तो मेजर मेजर आप चंक्स देख सकते हो कि सीटिंग अरेंजमेंट और पजल से 30 क्वेश्चंस हो गए, यहां से 8 से 10 क्वेश्चन हो गए, बाकी बचे हुए 20 क्वेश्चन आपके रिमेनिंग टॉपिक्स हो गए, अल्फाबेट टेस्ट, कोडिंग डिकोडिंग, इनपुट आउटपुट, इनइक्वालिटी, यहां से 20 क्वेश्चन बाकी हो गए, ठीक है। और डिसीजन मेकिंग बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बट 23 में क्वेश्चन पूछ लिया था, तो ये आपका ओवरऑल सिलेबस है। इसके बाद मैं बात करूंगा नेक्स्ट सेक्शन, दैट इज इंग्लिश। तो इंग्लिश का भी जो ट्रेंड है ये आपके सामने है। तो दीज आर द कॉमनली आस्क्ड टॉपिक्स, ठीक है। इनमें ओवरलैप होता है, ठीक है, थोड़ा बहुत कि आप बोलोगे सर ये सिमिलर लग रहे हैं, बट मोटे मोटे ब्रॉड कैटेगरीज में आपको बताता हूँ। रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन इज वन मेजर कैटेगरी जहां से करीब करीब 10 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इंग्लिश में देर आर 30 क्वेश्चंस एंड अगेन यू गेट 25 मिनट्स। तो 10 क्वेश्चंस आउट ऑफ 30 आर फ्रॉम रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन ओनली, और आसान नहीं होता बिल्कुल भी, ठीक है। देन एरर स्पॉटिंग होता है आपका एक मेजर कैटेगरी जहां से आप देख सकते हो अराउंड एवरेज की बात करो तो 6 क्वेश्चंस ऑन एन एवरेज, 5 से 6 क्वेश्चंस आपके एरर स्पॉटिंग से हो गए। पैरा जंबल्स जिसमें कि आपको रीअरेंज करना होता है सेंटेंसेस को, आपको रैंडम सेंटेंसेस गिवन होते हैं, यू हैव टू अरेंज देम इन अ लॉजिकल सीक्वेंस, वेरी इंपॉर्टेंट, एरर स्पॉटिंग, पैरा जंबल्स। देन क्लोज टेस्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बेसिकली एक पैराग्राफ होता है उसमें ब्लैंक्स होते हैं, आपको उन ब्लैंक्स को फिल करना होता है। तो 5 क्वेश्चन आप मान के चलो यहां से भी जनरली आते हैं। देन कुछ और भी टॉपिक्स है लाइक सेंटेंस कनेक्टर्स, यू विल बी गिवन 2 सेंटेंस, आपको उनको कनेक्ट करना होता है विद द राइट वर्ड, इस तरीके के क्वेश्चन होते हैं। फ्रेज आइडेंटिफिकेशन, आपको फ्रेजेस दे देंगे, आपसे पूछेंगे इसका राइट यूसेज क्या है, या आपको कई बार फिल भी करने होते हैं फ्रेजेस को इन दी ब्लैंक। देन वर्ड स्वैप, दो वर्ड्स होते हैं 2 सेंटेंस में, वो 2 वर्ड्स लिखे हैं, उनको आपको बताना है स्वैप, कौन से 2 वर्ड्स को स्वैप करें ताकि सेंटेंस का मीनिंग सही हो, इस तरीके के क्वेश्चन। मतलब न्यू वेराइटीज ऑफ क्वेश्चन आरबीआई लेकर आता है हर साल। देन सेंटेंस फ्रेज इंप्रूवमेंट, मतलब कोई सेंटेंस दे रखा होगा आपको, 5 ऑप्शन होंगे, यू हैव टू टेल कि विच इज अ बेटर इंप्रूवमेंट, जो क्वेश्चन में सेंटेंस गिवन है उससे बेटर सेंटेंस से आप उसको रिप्लेस करो, ओके। एंड देन क्रिटिकल रीजनिंग, मतलब ये ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछते हैं यहाँ से, इट इज वेरी मच कनेक्टेड टू योर रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन, कि आपको कुछ सेंटेंसेस दे देंगे, आपसे पूछेंगे इनमें से कौन सा बेस्ट मैसेज कन्वे कर रहा है, कौन सा सेंटेंस मैसेज कन्वे नहीं कर रहा है, विच इज ऑड वन आउट, उस तरीके से, मतलब पैसेज की तरह ही होता है वो, बट ऑप्शन होते हैं 5, लॉन्ग पैसेज नहीं होता, ठीक है। तो ब्रॉडली ये आपका इंग्लिश का सेक्शन हो गया। एंड एट लास्ट आई वुड लाइक टू डिस्कस अबाउट द जनरल अवेयरनेस सेक्शन, जिसकी वेटेज बहुत ज्यादा है बिकॉज आउट ऑफ 280 क्वेश्चन जो है वो जीए से होते हैं एंड यू गेट 25 मिनट्स फॉर देम। और अगर आपने 23 का पेपर दिया है तो आपने देखा होगा क्वेश्चन फॉर वेरी वेरी लेंदी, बहुत टाइम कंज्यूमिंग होते हैं, वन लाइनर क्वेश्चन नहीं होते हैं आरबीआई में, ठीक है। अब यहां पर अगर मैं बात करूं, देखो ये सब चीजें मैं आपको बता रहा हूँ नॉट टू स्केयर यू बट टू टेल यू कि दैट यू हैव टू प्रिपेयर वेल, आप लाइटली नहीं ले सकते, अभी से तैयारी स्टार्ट कर दोगे तो यू हैव एम्पल टाइम, ठीक है। देन 21, 22, 23, तो बेसिकली जीके में जो हमने एनालाइज किया मेजरली इन्हीं सारे टॉपिक्स में से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं हर साल, जैसे कि नेशनल न्यूज, ठीक है, यहां से आप देखोगे थोड़ा वेरी कर रहा है नंबर बट इट्स इंपॉर्टेंट, ठीक है। देखो जीके में ना इट्स वेरी डिफिकल्ट टू पुट अ क्वेश्चन इन एनी वॉटर टाइट कंपार्टमेंट बिकॉज जो क्वेश्चन नेशनल न्यूज का है वो गवर्नमेंट स्कीम में भी लाया कर सकता है, ठीक है, वो रिपोर्ट्स में भी आ सकता है, तो इतना कुछ फिक्स नहीं होता, इट्स नॉट दैट रिजिड, दिस कैटेगरीज आर नॉट रिजिड, ठीक है। इसलिए थोड़ा सा आपको लगेगा कि सर ये क्वेश्चन तो नेशनल में भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, तो ठीक है, वी कैन, वी नीड टू गेट एन आइडिया कि कहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं, दैट्स मोर इंपॉर्टेंट। तो नेशनल न्यूज बहुत इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंट स्कीम्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, स्टेट न्यूज ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होती बट कुछ क्वेश्चन यहाँ से भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है मैं उनको स्टार मार्क कर देता हूँ, नेशनल, गवर्नमेंट स्कीम्स बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्रीकल्चर, फार्मर वेलफेयर नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, स्कीम्स में पूछ सकते हैं गवर्नमेंट स्कीम्स में बट वैसे बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। देखो इंपॉर्टेंट सब कुछ है बट फिर भी ज्यादा वेटेज इसकी है वो थोड़ा सा मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। देन डिफेंस की कुछ न्यूज होती है वो भी कवर होती है,
दो तीन क्वेश्चन वहां से भी आ जाते हैं। एमओयूज, कोई भी एमओयू साइन होते हैं इंपॉर्टेंट, वहां से क्वेश्चन पूछ सकते हैं दो तीन क्वेश्चन। इंटरनेशनल न्यूज ऑल्सो इट्स इंपॉर्टेंट, इसको भी स्टार मार्क कर देते हैं। इंटरनेशनल बॉडीज के बारे में वो सब चीजें। रिपोर्ट्स इंडाइसेस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जो भी डिफरेंट रिपोर्ट्स इंडाइसेस रिलीज होते हैं। देन बैंकिंग एंड इकोनॉमी, आई वुड से द मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट इन जीए। मैक्सिमम क्वेश्चन आपके बैंकिंग इकोनॉमी से आ रहे हैं, ठीक है। जीडीपी बहुत इंपॉर्टेंट है, जीडीपी को क्लब कर सकते हैं हम, जीडीपी बजट इकोनॉमिक सर्वे, तो यहां से भी आप चार पांच क्वेश्चंस मान के चलो पूछे जाएंगे। फिर कुछ थोड़े से ऐसे टॉपिक्स हैं जो थोड़े स्टैटिक जीके नहीं बोलूंगा, मतलब थोड़े से लेस इंपॉर्टेंट इस सेंस में कि अपॉइंटमेंट्स, इंपॉर्टेंट डेज, अवार्ड्स, स्पोर्ट्स, बट इनकी एग्रीगेट वेटेज बन जाती है। इंडिविजुअली ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, लेकिन इनको करना इंपॉर्टेंट है फिर भी, ठीक है। देन बुक्स, ऑब्चुअरीज, एनी डिजास्टर विच हैपेंड, करंट हैपनिंग्स, और स्टैटिक जीके कुछ ऐसे कुछ रैंडम क्वेश्चन कॉन्स्टिट्यूशन से, पॉलिटी से, ज्योग्राफी से, वो सब भी पूछते। तो मोर और लेस ये आपका आप जीए का देख सकते हो। और इसमें इंपॉर्टेंट मैंने आपको बता दिया, नेशनल गवर्नमेंट स्कीम्स, इंटरनेशनल, रिपोर्ट्स इंडाइसिस, बैंकिंग इकोनॉमी, जीडीपी, बजट इकोनॉमिक सर्वे, ये ज्यादा आपके मोर इंपॉर्टेंट कैटेगरी में लाई करेंगे, ठीक है। तो गाइस दीज आर दी फोर सेक्शंस, एंड आई होप आज की वीडियो से आपको एक अच्छा आइडिया लग गया होगा कहां कहां से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो मेरा इसमें एनालिसिस ये है कि ओवर द ईयर्स अगर मैं बात करूं, द एग्जाम ऑफ 2023 वॉज मोर डिफिकल्ट देन 2022, विच वॉज मोर डिफिकल्ट देन 2021। देखो कट ऑफ की बात करूं फेज वन की, तो यहाँ पे करीब करीब 66 थी, फिर 63 थी अप्रोक्सीमेटली, यहाँ पे 54 है। तो कट ऑफ से भी ये क्लैरिफाई होता है कि जैसे जैसे कट ऑफ कम हो रही है, मतलब एग्जाम डिफिकल्ट हो रहा है ना। तो मेरा भी एनालिसिस ये है, बिकॉज मैंने तीनों ही साल एग्जाम दिया है कि 21 से ज्यादा मुश्किल पेपर 22 में था, एंड द 23 पेपर वॉज इवन मोर डिफिकल्ट। तो वॉट इज योर ओपिनियन, बिकॉज आप में से भी काफी लोगों ने एग्जाम दिया होगा, तो कमेंट सेक्शन में आप लोग मुझे बताएंगे दैट डू यू एग्री विद दिस रिलेशन विच आई हैव जस्ट शोन। अगर आपका एग्री करते हो तो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ विद एक्सप्लेनेशन, और एग्री नहीं करते हो तो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे, ठीक है। इसके अलावा कमेंट सेक्शन में आप लोग एक चीज और बताओगे कि अगर ऐसी कोई सिमिलर वीडियो आप चाहते हो कि मैं बनाऊं, तो प्लीज यू कैन टेल मी रिलेटेड टू क्वांट रीजनिंग, रिलेटेड टू फेज वन, प्लीज यू कैन लेट मी नो इन दी चैट बॉक्स। ये सभी से मुझे चाहिए चैट कमेंट सेक्शन में योर ओपिनियन अलॉन्ग विद एक्सप्लेनेशन, इवन इफ यू डिफर मोर देन वेलकम गिव योर कमेंट। एंड यस वन लास्ट थिंग, डू वॉच दिस वीडियो। तो मनीष सर ने वीडियो बनाई थी आरबीआई ग्रेड बी सिलेबस, फेज वन सिलेबस पे वीडियो बनाई थी अराउंड 3 वीक्स अगो, ठीक है। इसको अच्छे से पूरा देखो, आपको सिलेबस का अच्छा आइडिया होगा, बिकॉज जैसे मैंने कहा कट ऑफ, सिलेबस, ट्रेंड, पास्ट ईयर, ये सब चीजें आपकी बिगिनिंग होती है बिफोर यू एक्चुअली स्टार्ट द प्रिपरेशन। तो इसको जरूर देखना आप लोग, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है और ऊपर आई बटन पे भी आपको इसका लिंक दिख रहा होगा, ठीक है। तो आई थिंक दैट्स इट, दिस इज आवर एप्लीकेशन, यू कैन डाउनलोड द एप्लीकेशन एंड गेट ऑल द बेनिफिट्स। एंड टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं करा है तो कर लो, डिस्क्रिप्शन में आपको इसका भी लिंक मिल जाएगा। एंड दीज आर आर रिसेंट रिजल्ट्स, एंड वी आर वेरी प्राउड दैट हमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। ऑन दैट नोट आई विल टेक योर गुड बाय, सो टेक केयर गाइस, प्रिपेयर हार्ड, एंड जय हिंद।